लोणावल्यातील भुशी डॅम मध्ये एकाच कुटुंबातील पाच जण गेले वाहून तर तीन मृतदेह बाहेर काढण्यात आले दिनांक तीस जून दोन हजार चोवीस रोजी लोणावल्यातील भुशी डॅम येथे फिरण्यासाठी आलेल्या भुशी डॅम च्या बॅकवॉटर मध्ये बुडून मृत्यू झाल्याची घटना समोर आली होती ही घटना लक्षात येताच स्थानिक पोलीस कर्मचाऱ्यांकडून बुडालेल्या व्यक्तींची शोध मोहीम सुरू करण्यात आली व त्यामध्ये तीन मृतदेह सापडले तसेच एकनाथ शिंदे फाउंडेशनच्या स्वयंसेवकांचे अथक तातडीने घटनास्थळी पोहोचले असून मदत कार्यास सुरुवात करण्यात आली होती सदर घटनाबाबत रायगड जिल्हा मानवाधिकार अभियानाचे अध्यक्ष श्री प्रसाद कर्दमे यांनी लोणावला प्रशासनात चांगले धारेवर धरले सदर विषयी संबंधित शासनाकडून भुशीडाम येथे येणाऱ्या पर्यटकांसाठी उपाययोजना करावी अन्यथा पर्यटकांस बंदी घालण्यात यावी अशी मागणी कर्दमे यांनी केली आहे आज का सब्जेक्ट, बुशी डैम एट लोनावला गाइस जैसे आप सभी को है जो वीडियो वायरल हो रही है जिसमें फैमिली ऑफ फाइव पांच लोग जो कि आप देख रहे हैं उनको स्ट्रगल करते करते पानी में फ्लोट होते बहते जा रहे हैं तो मैं आपको बताना चाहूंगा ये हर साल बुशी डैम पे या बुशी डैम के करीब या फिर जो स्पॉट है वहां पे हर साल होता है आप इंटरनेट पे चेक कर सकते हो वीडियो अवेलेबल है तो मैं आपको यह बताना चाहता हूँ ना दिस इज द हाइट ऑफ हाइट्स ऑफ मैडनेस वो कैसे मैं आपको बताता हूँ गवर्नमेंट इज अ रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस इंसिडेंट हाँ गवर्नमेंट इज रिस्पॉन्सिबल है इस इसलिए क्योंकि उन्हें पता है कि हर साल वहां पे टूरिस्ट जाती है ओके okay? बट ना वहां पे लाइफ जैकेट होता है ना वहां पे लाइफ बोर्ड होते हैं फिर उसके बाद में ना कोई डिजास्टर टीम है और कोई भी चीज नहीं है मतलब इससे एक चीज समझ में आती है कि वहां पे जो प्रशासन है जो गवर्नमेंट है उनको ह्यूमन से कोई लगाव नहीं है कोई एक एमपी हो एमएलए हो तो उनके पीछे कई गार्ड रहते हैं बट व्हाट अबाउट द वन पर्सन एक आदमी की सेफ्टी का इसका जिम्मेदार कौन जब उनको पता है कि मैं आपको बता रहा हूँ कई लोग के दिमाग में कोई सवाल था क्वेश्चन था कि आखिर वो लोग वहां पे करके आ रहे थे बीच में तो मैं आपको बता रहा सिस्टम सिचुएशन इज दैट कि वहां पे मतलब वहां पे बहुत से लोग जाते हैं तो ये उनका वहां पे ना कोई रस्सी है ना फिर वहां पे कोई मतलब जैसे मैंने आपको बताया है, ना फिर लाइफ जैकेट लाइफ बोर्ड के अगर जब इंसिडेंट होता है पानी कम होता है लेकिन जब बारिश जब ऊपर गिरती है ना तो जब फिर फोर्स में जो पानी होता है ना तो उससे आने नहीं मिलता है समझ लो आप एक जगह पे बैठे हो और अचानक चारों तरफ से पानी आ रहा है पीछे से तो आपको हिलने का चांस नहीं मिलता है तो दैट इज द मेन रीजन कई लोग का कंफ्यूजन था कि बीच में क्या करने के लेकिन मैं देखो तो आप सभी को एक चीज बताना चाहता हूं कि मतलब एक अच्छा टूरिस्ट पॉइंट माना जाता है बहुत सालों से हमने भी सुना है कभी गई नहीं लेकिन हमने सुना बहुत है लेकिन वहां पे मैं चाहता हूं कि गवर्नमेंट जो वहां की जो गवर्नमेंट है जो मतलब जो वहां के जिम्मेदार लोग है रिस्पॉन्सिबल पर्सन है वहां पे वो लोग ने लाइफ जैकेट वगैरह हर चीज पे रखना चाहिए और अगर आपको ये नहीं रखना है तो फिर उस जगह को रेस्ट्रिक्टेड कर दो सील कर दो और अगर सील नहीं कर सकते रेस्ट्रिक्टेड नहीं कर सकते तो फिर मतलब उसको वहां पे प्रॉपरली आदमी होनी चाहिए वहां पे गार्ड होनी चाहिए फुल ऑफ प्रोटेक्शन हर चीज होनी चाहिए अब ये जो पांच लोग गए खाली बात इन पांचों की नहीं है हर साल आप देखो देखो अभी-अभी अभी-अभी तो मतलब रेनी सीजन स्टार्ट हुआ है अभी देखो हम अगर ये अगर इसको अगर स्टॉप नहीं किया गया अगर इस पर रोक नहीं लगाई लगाई गई तो मैं आपको हंड्रेड एंड टेन परसेंट बोलता हूं कि इसके बाद भी होगा ह्यूमन राइट्स इसमें ह्यूमन मतलब मानव इसका इसके बारे में कौन सोचेगा देखिए गाइस मुझे ना लंबा नहीं करना ये वीडियो मैं सिर्फ इतना ही बताऊंगा ये वीडियो को इतना शेयर करो कि वहां पे लोनावला में पूरे गवर्नमेंट तक ये वीडियो जानी चाहिए मैं पर्सनली वहां के ऑफिसर्स को टैग करूंगा लेकिन आपका भी फर्ज बनता है कि अगर आप चाहते हैं कि कोई मतलब हम किसी हमारी वजह से किसी की जान बचे तो प्लीज ये वीडियो को फुल शेयर कर दो ठीक है ना क्योंकि वहां पे डिजास्टर मैनेजमेंट होना जरूरी है वो पॉइंट आप देख लो तो वो इट्स वेरी मतलब इट्स वेरी डेंजर यार और वहां पे ऐसा खुले आम ऐसा किसी को छोड़ नहीं सकते ना आप लोग तो जब मालूम है कि टूरिस्ट आती है तो लोग आते हैं वहां पे एंजॉय करने के लिए तो या तो आप एरिया को रेस्टिगेट कर दो या तो सीधा सीधा वहां पे डिजास्टर मैनेजमेंट की टीम डाल दो मतलब हर चीज होनी चाहिए ना वहाँ पे बोले तो मतलब लाइफ जैकेट होता है लाइफ बोर्ड होता है वो हर चीज होनी चाहिए तो वो प्लीज उसके लिए मैं एक रिक्वेस्ट करूंगा गवर्नमेंट से वहां के जो प्रशासन है वहां के जो मतलब ऊपर के जो मैनेजमेंट है मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज आप ये सब की अगर आपको वहां चलाना है तो आप ये सबका प्लीज जरूर रोहा ताज्या घडामोडी जाणून घेण्यासाठी आजच आपल्या महाराष्ट्र वेदभूमी न्यूज चॅनलला लाईक करा शेअर करा सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करायला विसरू नका